हेलो दोस्तों, यानी हिंदी में जिसे जम्हाई कहते हैं। यह एक ऐसा नेचुरल एक्टिविटी है जिसे सारे लिविंग पर्सन्स और एनिमल इसका अनुभव करते हैं। इसे सिर्फ सोचने पर ही आपको जम्हाई आने का एहसास होने लगता है। यह एक ऐसी एक्टिविटी है जिस पे आपका कंट्रोल नहीं होता और यह तभी आता है जब आपके बॉडी को इसकी जरूरत होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जम्हाई क्यों आती है? ऐसी कौन सी जरूरत हमारी बॉडी को होती है जो सिर्फ जम्हाई लेने से पूरी हो जाती है? तो आइए जानते हैं। फर्स्ट पॉपुलर थ्योरी यह है कि जम्हाई हमारे बॉडी को एक्स्ट्रा ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है। जब हमारे बॉडी थका थका महसूस करने लगता है तब ये जम्हाई धीरे धीरे ऑक्सीजन को हमारे लंग्स में भर देती है, जिससे कि हमारा बॉडी कुछ एनर्जेटिक महसूस करे। सेकंड थ्योरी यह है कि जम्हाई हमारे माइंड को कूल रखने में हेल्प करती है। एक रिसर्च के अकॉर्डिंग विंटर सीजन में जम्हाई कम आती है। गर्मी सीजन में जब हमारा माइंड बॉडी के नॉर्मल टेम्परेचर से ज्यादा हीट हो जाता है तो ये जम्हाई इनहेलिंग एयर से माइंड को कूल डाउन करने में हेल्प करती है। थर्ड थ्योरी यह है कि जम्हाई लेने से बॉडी हमारे खून को हमारे फेस की तरफ खींचती है, जिससे कि हमारे माइंड की अलर्टनेस बढ़ जाए। अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको भी जम्हाई का एहसास हुआ तो हमें जरूर बताइएगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की वीडियो? अगर आपको ऐसी वीडियोस पसंद है तो हमारे साथ जरूर जुड़ें। तब तक के लिए थैंक्स।